लाइव नॉट देन आई कैन सेंड द लिंक बट यू कैन डू इट ऑन यूट्यूब आई मेड माय सेल्फ म्यूट वीडियो लिंक कर दो गो ऑफ ना नो वीडियो आई ओनली वेंट ऑफ व्हेन आई नो यू डू नेक्स्ट लॉर्ना डिसूजा प्लीज मेक योरसेल्फ म्यूट ओके सो वी आर स्टार्टिंग Okay, so let's start. Everybody remembers what we did on the first day. We did Ish Trinka Dut Trinks, right? Everybody remembers? Humne apna mantra padha tha. Everybody remembers that? Yes. And in last class we had learned Abed Sede humne padha tha aur uske help se so I will quickly revise we had learned Abed Sede pure usme se kuch jo vowels hai wo main quickly revise karta hu a e sab log mat karo kyunki we are in revision mode a e I o u And then we learned e, o, u, and then au, oi, e, and I. Everybody remembers these 12? Yes, sir. Yeah. Yes. So today, if time permits, we are going to revise that also. But today, what I decided is that we are not only going to learn numbers. Also, I am going to give you. At least in last 5 to 10 minutes, मैं आपको आपकी introduction कैसी देनी है सिखाऊंगा so that you can try it because we have 4 days gap. You can use that time and start giving your introduction. Okay? So let's start with numbers. So numbers everybody knows in any language 1, 2, 3, 4, 200, 2000. We have lakhs also. The European languages, they don't have lakhs. They have thousand, that is million. And then billion, then trillion. Okay. So that's how the numbers were. So in English, it's 1, 2, 3, 4, 100. Everybody knows, right? Yeah. In Marathi, in Hindi, it's 1, 2, 3, 4, 21, 22. In Marathi, 1, 2, 3, 4, 21, 22. Aapki mother tongue mein bhi jaise ho, waise honge. Now, What we are going to do today, कि आज हम सिर्फ 18 नए वर्ड सीखेंगे. We will learn only 18 new words and with help of that, please ये mute करो जिसके पीछे ये noise है. With help of only these 18 new words, we are going to learn all the numbers. मतलब आप million तक German में बोलना सीखने वाले हो. Simple है, right? तो मैंने ये जो है कि अभी जो लोग direct WhatsApp पे join कर रहे हैं, जो लोग डायरेक्ट यूट्यूब पे ज्वाइन कर रहे हैं उनके लिए मैं एक ये देता हूं कि आप अभी अगर मतलब अभी ज्वाइन कर रहे हो तो कोई बात नहीं क्योंकि एनीवे आपके पास ये मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पे होगा. इफ यू आर गोइंग टू सी दिस एज रिकॉर्डिंग आई विल रिक्वेस्ट यू कि थोड़ी देर इसको पॉज करो और ये लिख लो क्योंकि आई हैव सेंड दिस इन आवर व्हाट्सएप ग्रुप्स ऑलरेडी सो दैट पीपल हैव सम आइडिया. अगर आपको WhatsApp ग्रुप का पार्ट बनना है तो मैं इस वीडियो के नीचे ही WhatsApp ग्रुप्स की लिंक है उसमें आप ज्वाइन हो सकते हो. ओके, एवरीथिंग इज फ्री एंड ऑल. वी आर गोइंग टू यूज टुडेज टाइम की थोड़ी कंसेप्ट सीखने को. ओके, सो एवरीबॉडी कैन सी माय स्क्रीन. यस. सो लेट्स स्टार्ट विथ जीरो. जीरो इज कॉल्ड नुल. अगेन एज आई सेड इन जर्मन जो लिखोगे वो बोलोगे. एवरीबॉडी रिमेंबर्स द आबेद सेडे. व्हाई दे आर सो इंपॉर्टेंट. व्हाई द नंबर. शिवाजी काळे प्लीज डोंट डू दिस. आई नीड टू रिमूव यू. सो व्हाई वी डू दिस. व्हाई वी लर्न नंबर्स अर्लियर. दे हेल्प यू ऑफकोर्स विथ यूर नंबर्स बट एट द सेम टाइम दे हेल्प यू विथ द प्रोनाउंसिएशन. सो फर्स्ट वन इज नुल. Say after me, null. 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 It's like null in null in English. Then second one is eins. Eins. Again, you remember EI was I, right? Eins. Yes. Eins. Then the next is zwei.
Zwei. Not Zwei, Zwei. Zwei. Three. Three is dry. Dry. Now remember, V is fur. That's why fear. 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 Again, E bada hai, fear. Then U pe umlaut is U. Fun. Fun. S followed by a vowel is Z. Isiliye Z. Zex. Again, S followed by a vowel is Z and bigger E. Sieben. Sieben. Okay. CH is followed by A. Isiliye kya hoga? Makhan wala. Acht. Acht. N-E-U-N. E-U is oi. Humne oiro mein sikha hai, right? Nine. Nine. And then sain. Sain is very simple. Elf. Elf is 11. It's very straightforward. 12. 12. 12. Okay. Ye 1 se 12. Ye 1 se 12 aapko yaad karne padenge kisi bhi language mein. I think itna to matlab, as I said, when we learn, jab hum Hindi padhte hain, to hum 21, 22, 23, 24, 100 tak to 100 word waise hi yaad karte hain. Marathi mein bhi wahi hota hai. 21, 22, 23. In German, aapko ye pehle jo 12 hai, 0 se 11 aapko yaad karne padenge. Actually, agar aap dekhoge, so 2 is very similar to 2, 3 is dry, 4 is fear, 5 is 5, zex is 6, zeban is 7, acht is 8, 9 is 9, sain is 10. They are very similar to English numbers, again, because their mother language is same. Everybody understood? Now, why numbers are important? Again, numbers are important in day-to-day life. They are one of the most used vocabulary in any language, right? It's self-explanatory. ये तो सिंपल है कि सबसे ज्यादा हम क्या यूज करते हैं, नंबर्स ही यूज करते हैं. पैसे देने हैं, टाइम बोलना है, कुछ भी करना है, आप नंबर्स यूज करोगे. बट द सेकंड यूज इज, इससे आपके प्रोनाउंसिएशन अच्छे होंगे कि आपको याद रह जाएगा. ई आई आइन स्वाई ड्राई फियर फ्यून जेक्स जीबन आक्ट नॉइन सेन. Everybody write this down. Lick lo ek bar. Even though maine ye WhatsApp group pe diya hai, everybody just write this down. It's very important. 2 minute apne gaye to bhi chalega. It's not needed ki uska pronunciation lick lo. Wo aapki mother tongue mein aap jaise bhi likhna hai lik sakte ho. But at least number 0 to 12 lick lo. Tab tak main YouTube pe bhi dekhta hoon kisi ko kya doubts hai. Hi, hi, hi. The link for WhatsApp group is present in all the videos from first to third. It's available. Okay. It's available in all the groups. It's perfectly, there is no, what to say. There is no, it's a perfectly transparent. Aisa kuch bhi nahi hai. Jisko join karna hai, wo kar sakta hai, wo groups. Jab likh ke ho jaye, to likh ke ho gaya, bole na. Done, so that we can go done, ahead. Sir. Done? Okay. Done. Okay. Okay. Done? Okay. So, abhi aap bologe ki bhai aapne to bola ki 18 naye words seekhoge aur aapko sare German number aayenge. 18 naye word mein sare German number aaye. Par abhi tak humne already, we learned almost 12 naye words seekhe aur humko sirf 0 to 12 hi aata hai, right? Yes, sir. समझ रहे हो? हमने एक नंबर के लिए एक वर्ड सीखा, but now things become very simple. अभी आप सिर्फ नए 5 वर्ड सीखोगे और आप सारा मिलियन तक जर्मन बोलना सीखोगे. कैसे? This is interesting. समझ लो. So first, English में सुनो. English में it's 13, 14, 15. तो आप क्या कर रहे हो? End में क्या लगा रहे हो? Tin लगा रहे हो, right? Tin. इसीलिए उसको teenage बोलते हैं कि जिसमें teen में, right? Tin, 13, 3 को लगाया, थोड़ा उसमें spelling change हुआ, 13, 14. Actually,
Everybody understood this concept in English. हम जहाँ English है वहाँ English का use करेंगे, जहाँ हिंदी वहाँ हिंदी का use करेंगे. Everybody understood the concept of 3 का 13 कैसे हुआ? 13, 14. 14, yes. Yeah. Yes, sir. In German also हम क्या करेंगे? 3 मतलब क्या है? 3 is dry. उसके आगे सिर्फ 10 लगाएंगे. 10 के लिए. 3, 10, 13. Dry, sen. Okay. Dry, sen. Right. 4 मतलब क्या है? Fear. उसके आगे सिर लगाएंगे. Fear. ऐसे ही 5 है. ऐसे ही zen. सिर्फ जीबन जेन जो होता है उसमें हम जीबन की जगह सिर्फ उसको जीबजेन करेंगे, पर वो बाद में देखेंगे. अगर आपको आगे का आता है तो प्लीज मत बोलो. ओके. ऐसे ही 8 is 8. उसके आगे 10 लगाएंगे. 8 जेन. 9 is 9. उसके आगे 10 लगाएंगे. मिसिंग 16. आई हैव गिवन एग्जांपल कि हम आगे जा सकते हैं वैसे, राइट? ओके. मैं जनरली इतना भी नहीं लिखता आज जिस मैंने वो लिखा. इट्स आई थिंक वी आर ऑल दैट मच जनरल, राइट? एवरीबॉडी अंडरस्टूड? 3 के आगे 10 ड्राइड सेन, 4 के आगे 10 फियर सेन, 5 जेन, 6 जेन, 7 जेन, 8 जेन, 9 जेन. यस सर. समझ में आया? देखो, अगर हमको 12 तक आता था तो 13 से 19 हमको फ्री मिला. इफ यू जस्ट राइट ड्राइड सेन, फियर सेन, 5 जेन, ऐसे करते करते 9 जेन तक गए. क्लियर है? यस yes. एवरीबडी अंडरस्टूड दिस? तो अभी हमको कितना आता है? 1 से 19. द नेक्स्ट इज वन न्यू वर्ड वी विल लर्न. दिस इज स्वांजिश. स्वांजिश अभी के लिए स्वांजिश बोलोगे तो भी चलेगा. इंपॉर्टेंट थिंग इज पीछे जो है हमने क्या सीखा है? आईजी इज इश. एवरीबडी रिमेम्बर? इसीलिए स्वांजिश. देखो, again as I said, in some parts it's called zwanzig, but agar aap exam dene wale ho, if you are going to give exam, jab wahan pe jab yoran hoga to usme wo zwanzish hi bolenge. That's why I would prefer you learn as zwanzish, but again as I said, in some parts it's called zwanzig also. Clear hai? Yes sir. Ek naya word seekha humne. We learned only one more new word, zwanzish. To abhi hamare 14 word ho gaye, right? Zwanzish. अभी 20 हो गए. अभी देखो, इंग्लिश में 30 से 90 के लिए फिर से हम क्या करते हैं? 30, 40, 50, 60 हम क्या लगाते हैं? टी लगाते हैं, राइट? वैसे ही जर्मन में आप सिर्फ ड्राई को लोगे, उसके पीछे ZIG जिश लगा दोगे. ड्राई जिश. 4 मतलब फियर है, तो 40 क्या होगा? आज का होगा फ्यूनफिश. ऐसे करते करते हम जाएंगे 8 फिश, 9 फिश, 90. अंडरस्टूड? यस सर. देखो, इफ यू नो थ्री यू नो 13 एज वेल एज 30. 3 is dry, 13 is dry, 10, 30 is dry, 9 is 9, 19 is 9, 10, 90 is 9, 6. Understood? Yes, sir. Yes. देखो, let's recap. फिर से recap करते हैं. हमने क्या बोला? 0 से 12 तो आपको याद रखना पड़ेगा, राइट? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, उतना तो करना पड़ेगा. 13 to 19 के लिए क्या करेंगे? Drei लेंगे, 10 लगाएंगे. 13, 14, ऐसे करके 9, 10. फिर एक नया वर्ड हमने सीखा. वी लर्न अ न्यू वर्ड, स्वांजिश. एवरीबडी रिमेम्बर स्वांजिश? फिर से 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 के लिए हम क्या करेंगे? ड्राई लिया, सिश, फियर, जिश, ऐसे करते करते 9 सिश. यहां तक क्लियर है? यस सर. देन द नेक्स्ट वर्ड्स आर अगेन वेरी सिमिलर. अगर आप नीचे 100,000 और मिलियन दिख रहे हैं आपको? यस सर. Yes. So it's hundred. Again, hundred. Again, German में जो लिखोगे वही बोलोगे. H U लिखा तो हु ही. Hundred. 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 Thousand. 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 And million. Million. Again, as I said, lakh concept नहीं होती है.
in European language. Hundert, it's very similar to, it's very similar to 100, right? Hundert is 100, thousand is thousand, million is million. Yes. Lik liya ye? Thousand. Yes, yes sir. Yes, sir. So, but already apne 17 words ho gaye. We already used apne 17 words. Humko abhi kya aata hai, dekho. Let's recap. What we know, मैं बोलता हूँ मन में बोलो क्योंकि unfortunately क्या होगा बहुत chaos होगा जो लोग YouTube पे भी हैं वो भी मन में बोलो कि एक साथ हम ये करेंगे okay. null eins zwei drei vier fünf sechs sieben acht Please, please, mat bolo. 9, 10, 11, or 12. Then 13 to 19, हमने क्या सीखा? सिर्फ 10 लगाना है. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. फिर हमने नया वर्ड सीखा, 20. फिर से 30 to 90, हमको सिश लगाना है. Dreizish, vierzish, fünfzish, sechzish, siebzish, achtzish, neunzish. And then we learned 100, 1000, million. Everybody clear? Yes, sir. Yes, sir. Abhi humko baaki sab aata hai. Kya nahi aata hai? Humko nahi aata 21, 22. We don't know 21, 22, right? Yes, sir. We know 1 to 20. We know 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. We know 1,000. We know million. What we don't know is 21, 22 to 30. Clear hai? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Now yes. This is where abhi tak humne apna English ka knowledge used kiya. We used our English knowledge. Now, this is where we will use our Marathi or Hindi or the मदर टंग का आपने जो नॉलेज है वो हम यूज करेंगे तो इन इंग्लिश व्हेन यू से 21 फर्स्ट वी यूज द टेंस प्लेस एंड देन वी यूज द वंस प्लेस राइट 21 31 पहले आप दशक बोलते हो राइट यस यस बट व्हेन यू काउंट इन हिंदी और इन माय मदर टंग मराठी वी से 21 एक और 20 राइट पहले एक आता है 23 First, you get the ekak, the ones place, ones. And then we take the tens place. Understood? Yes, sir. Everybody yes, understood sir. The concept? Yes, sir. In English, yes, it's 31. But in Hindi, it's 31. Marathi, it's 31. Pehle ek, phir 30. Right? Right. Understood? Now everybody understood this. So abhi humne kya kiya? So what our languages did, or at least I don't know what is in your mother tongue. You can compare with that thing with yours. Humne usko complex structure bana diya. Ki ek aur tis ko 31 bola, do aur tis ko 32 bola. Right? We wanted to say 2 and 30. We wanted to say 2 and 30, but we created a new word out of it as called 32. So uska ek disadvantage ye tha, कि we needed to learn a new word, but it became smaller, right? Oh, yes. Rather than हर बार दो और तीस बोलना, it's easier to say 32, right? Yes. तीन और तीस से बोलने से 33 बोलना easy है, yes. Right? Yes. That's why. So again, क्या correct, क्या wrong? It there is no rights and wrongs here. The abbreviations, one language. English ne bola ki 33. Hum direct hai, waise hi likhenge. 30 ko likhenge, 3 likhenge. Right? Yes. So the Germans also write the Indian way or our way. In that, they also say ek or tis. They also say ek or bees. But what they do, they don't make a complex sentence out of which we will learn a new word. Actually, we learned it last time, but I'm telling again, und is and. Und is yes, and. Sir. And in yes. German, writing 31, 32 is very simple. 21, 22, ein is one. The only thing here is eins ki jaga ein hota hai. Ein, und, zwanzig. Ek or bees is literally 21. Okay? Do or bees. Why? Und 20 is 22.
teen aur bees. Drei und zwanzig is 23. Understood? Yes. You are not literally learning a single number. ऐसे आप कहां तक जाओगे? 28 und Understood? Yes. Yes, sir. देखो एक भी नया वर्ड देखो हम 91 टू 99 करते चलो 90 विल बी नाइंथिश इक्यानवे मेरा हिंदी माय हिंदी इज नॉट दैट गुड मी मराठी इक्यानव म्हणतो आई थिंक इट्स 91 इक्यानवे आई होप इट इज एक और नब्बे आइन उन नाइंथिश टू 92 ऐसे करते करते हम कहां तक जाएंगे 99 आ गया अपना 100 यस सर क्लियर है यस सर यस सर वेरी सिंपल राइट अगेन अब ये अच्छी बात है या बुरी बात है इट्स अ गुड थिंग और बैड थिंग इज डिपेंड्स ऑन पर्सपेक्टिव कि भाई 91 छोटा लिखना इजी है या आइन उन नाइंजिश स्ट्रेट फॉरवर्ड लिखना इजी है इट्स अप टू यू German decided ki they don't want to do the abbreviations. We decided to do the abbreviations. But for learners, new learners, this is a lot easier, right? Yes, sir. Yeah. थोड़ा ज्यादा लिखना पड़ता है पर it's very straightforward. So इसीलिए again, now let me again recap. 2 minutes सिर्फ शांति से सुनना, your doubts will be clear. देखो, 0 to 12, 0 से 12 आपको याद रखने पड़ेंगे नुल आइन स्वाय द्राय फियर फ्यून्स जेक्स जीब आक्ट नाइन सेन एल्फ ट्वेल्फ ओके उसके बाद थिंग्स बिकम वेरी सिंपल 13 से 19 द्राय सेन फियर सेन ऐसे करते करते नाइन सेन देन ओनली वन न्यू वर्ड एक नया वर्ड सीखेंगे स्वंजिश 20 फिर 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 is like English. 30, 40, 50, dry fish, fear fish, nine fish. फिर 100, 1000, million. और ये अगर easy था तो 21, 22 तो उससे easy है. एक और 20, ein und 20. दो और 20, zwei und 20. नौ और 20, zwei und 9 und 20. Dry fish. फिर से चालू करो, ein und 30. Clear है? ओनली मिस्टेक दैट पीपल डू इंग्लिश से डायरेक्ट ट्रांसलेट करोगे तो वो उल्टा होगा क्योंकि इंग्लिश इज पहले दशक राइट फर्स्ट टेंस सो टिक अचानक से 32 दिखेगा तो द्राय उन ज्वंजिश लगेगा नहीं अगर आपको इंग्लिश से ट्रांसलेट करना है द इजियर वे इज टू ट्रांसलेट इट फ्रॉम यूर मदर टंग क्योंकि 32 इज इजी 2 और 30 राइट बट इफ यू वॉन्ट टू ट्रांसलेट फ्रॉम इंग्लिश जब तक नए हो मेक अ वेरी सिंपल स्टेप 32 इज 2+30 दिमाग में एक बार शुरुआत में 32 इज 2+30 फिर गलत नहीं होगा स्वाय ऑन राइजेस इट्स वेरी सिंपल पर 32 डायरेक्टली 3 to 3 2 to 2 लगाओगे तो उल्टा होगा Because that's where the languages are, right? हमने decide किया था कि हम पहले एकक लेंगे, English ने decide किया कि पहले दशक लेंगे. Again, nobody's right or wrong, right? Yeah. Yep. Understood everybody? Yes. Yes, sir. पांच numbers बनाते हैं, and then we will take your questions, okay? मैं देता हूँ, everybody write them down, okay? Yes, sir. रिमेंबर इफ पॉसिबल आपकी मदर टंग से करो इंग्लिश से कर रहे हो तो पहले 2+50 करना जरूरी है अदरवाइज यू विल एग्जैक्टली राइट उल्टा व्हेन यू आर डन Yes, sir. Just write done in the window. Let me check YouTube also. Done, sir. Let everybody done. don't talk here. Write done there. Okay.
Okay, I think everybody understood, no doubts in the YouTube also. Okay, very good. Okay, I see 1, 2, 3, 7, 9 people done. Karo, aram se karo, we have a lot of time. I just checked, we are still not even in 25 minutes. We have another 20 minutes for this concept. Don't worry. When you are done, just write done in YouTube or okay, I get personal request कि भाई हमको Zoom पे नहीं आने को मिल रहा है. Trust me, ये जो है ना कि मुझे हर किसी को Zoom में आना है, ज़्यादा से ज़्यादा 4, 5, 6 ये चलेगा. उसके बाद everybody will get chance to get in Zoom. But at the same time, I request people who are on Zoom, जो लोग interactive हैं, जो लोग answer कर रहे हैं, वही Zoom पे आओ. अभी I see only 38 people writing in Zoom chat की done. तो अगर आप नहीं लिखने वाले थे तो एटलीस्ट यू कुड हैव गिवन चांस टू अदर्स, राइट? एवरीबॉडी एग्रीज, राइट? यस यस सर. इफ यू आर नॉट एबल टू राइट ओनली DONE ऑन द ग्रुप, देन यू कैन वॉच इट ऑन यूट्यूब, राइट? लेट समबडी हु इज रियली एंथुसियास्टिक जॉइन हियर. इट्स वेरी सिंपल. देयर इज नथिंग टू बी गेटिंग एंग्री और समथिंग, राइट? इट्स सिंपल. वी हैव लिमिटेड रिसोर्सेस, वी वॉन्ट टू यूटिलाइज देम. ओके, मृण्मयी, आर यू देयर? Mrunmay is not there. Purnima Shinde? Yes, sir. Okay. English, then German, and then a little bit of pause where I can tell if you are right or wrong. Okay, please. Okay, sir. Number is 98. Acht und 90. Very good, very good. In fact, आपके उच्चार भी बहुत अच्छे थे. I am very happy. Acht und 90. Very good. Next. Number is 52. Zwei und 50. 50 is better. 50 is better. और zwei का zwei होने में time लगेगा. That is okay. Okay, sir. 44. Wir und wir sich. No, we is fur. We is fur. This is why these numbers are also important. बिकॉज द मोर यू डू इट, आप पहली बार वी को वह बोलोगे ही, एक बार गलती करनी पड़ती है, राइट? सो वी का अभी नेक्स्ट टाइम याद रहेगा ना, फियर उंड फियर सिश. ओके ओके सर. 29, 9 उंड ज्वाय जिश. ज्वाय नहीं, स्वान जिश. वेट, इसीलिए जल्दीबाजी मत करो. 29, हमने 20 के लिए एक वर्ड सीखा है, राइट? 20 के लिए हमने ज्वाय को जिश नहीं लगाया. For 20, we have learned Zwanzig. 9 und Zwanzig. Zwanzig. 18 satya hai. Act zin. Very good. Last one was the googly. Usme kisi ne, I hope ki act und einsen nahi kiya. Kyunki, okay. So it's act zin. Act zin. Kyunki 19 tak kya karna hai? Usko leke usme zin add karna hai. Jaan kuch kisi, main aapko jab ye deta bhi hoon, to I try to cover everything. कि वो 5 भी हो उनमें सारे फ्लेवर्स कवर करने की हम कोशिश करते हैं. अगेन, ये 70 बार किया है तो पता है, राइट, कहाँ पे गलतियां होती है. वेरी क्विकली कितने करेक्ट है लिखो आपके चैट विंडो में. So जो लोग यूट्यूब पे है, यूट्यूब में लिखो. आई सी मोस्ट ऑफ देम एज 4s एंड 5s. सो एवरीबॉडी हैज अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट. Yes, yes, sir. Sir. It's yes, very easy. Yes. It's very easy. Nothing. अगर थोड़ी सी प्रैक्टिस करो, तो उसमें कुछ भी नहीं है. But again, as I said, I always believe in something called as ROI. ROI is return on investment. कि भाई इतना सा सीखने के बाद आप सिर्फ 18 नए वर्ड सीखोगे, थोड़ा दिमाग लगाओगे, and you know मिलियन तक आप बोल सकते हो, राइट? सो इट्स अ बिग रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट थिंग. इसीलिए ये ठीक से करो. एवरीबडी अंडरस्टूड दिस? एनीबडी एनी डाउट्स?
No doubts. Thank you. Okay. Now interesting part. Now the interesting part. आप बोलोगे अभी तक तो हमने 100 तक ही सीखा है, right? तो in any language you are actually counting to 100 only. In any language you are actually counting to 100 only. कितनी भी बड़ी whatever the biggest number you can take. Suppose you want to say, tell me 3480, right? 3480, big number. But if you look carefully what you are doing, understand this, and this is very important. The logic is very important. So even though it's a big number, 3480, what you are actually doing? let me do it on the table, paper, it's easier. So basically what you are doing is you are saying three and then you are using a word thousand. 3,400. I forgot the number, but it's 3,450. अगर आप इसको हिंदी में करते तो आप क्या करते, तीन ही लिख बोलते, सौ बोलते, सॉरी 3,000 बोलते, थाउजेंड की जगह हजार बोलते, और चार फिर चार लिखते, चार और फिर सौ लिखते और पचास. But actually you will still have converted 3 to 3, 4 to 4 and 50 to 50, right? In my mother tongue, it have been 3,450. It would still, at the end, you are only actually calculating 3,450. In between, you are just adding these limiters. German mein bhi hum wahi karenge, 3 ko drei bolenge, 1,000 ko apna 1,000 hai hi. 4 bolenge, 100 hai hi apna, aur ye apna fünfzig. Okay. समझ में आया? कोई भी first write this down. Actually write everything down. Write everything. ये हिंदी, इंग्लिश, मराठी, whatever. अगर मराठी नहीं चाहिए तो मराठी मत लिखो, if you are confused. But what you want to understand that you are actually writing कितने भी बड़े number लो, you are actually writing till 99 only. Please mute हो जाओ भावना शाह प्लीज म्यूट हो जाओ अगर आप पैरेलल ही बात कर रही हैं तो. 3, 4 नो सी बाद में लिटरली 2000 पीपल आर वॉचिंग दिस, आपके कारण बाकी के लोग डिस्टर्ब होते हैं, राइट? आई हैव नथिंग. मतलब तीन के बाद 1000 इज द लिमिटर, 4 के बाद 100 इज द लिमिटर. यहाँ पे 1000 था, यहाँ पे 100 था, मराठी 1600 फिंजिश. अंडरस्टूड? Let's do one more. 8,940, whatever. Again, 8,000 के लिए क्या है? 1,000. फिर 900. हमेशा से 900. अगर ये 42 होता तो 900 42. दिखने में ये कितना बड़ा दिखता है, एंड दैट्स व्हाई पीपल गेट स्केयर्ड, बिकॉज़ जर्मन्स लाइक टू रिमूव दिस स्पेस आल्सो. तो अगर आप डायरेक्टली इसको देखोगे ना तो पागल हो जाओगे, राइट? ओके, व्हाट इज दिस नंबर? एंड जर्मन्स लाइक राइट लाइक दैट, एंड दैट्स व्हाई पीपल गेट स्केयर्ड. इसीलिए डरना नहीं है, इट्स वेरी सिंपल. 8,900, सो आई वुंड फियर सिश. वेरी सिंपल, राइट? या ओके. Let's make. Okay. आपको पांच बनाने को देता हूं मैं. ओके. ओके. यस. I'm just giving random numbers now. Just. When you are done, just write done in the chat. Let me check YouTube till then. Okay, YouTube also, everybody is having everything correct. I am very happy. YouTube, if you have any doubts, you can write in the chat window. I will answer them. Okay. पर अगर chat मतलब doubts मतलब the concept हम learning कि भाई मतलब मैं एक मतलब आई एम एयरोनॉटिकल इंजीनियर, मैं यहाँ पे कैसे आऊं, दिस इज नॉट द प्लेस टू आंसर दैट, राइट? सो
Anything related to the concept, if you have any doubts in YouTube, I am there to answer. Unless and until you are new, space de ke likho, koi farak nahi padta. It's okay, space de ke likho. Yeah, I still see only 9 duns. Aram se karo, koi jaldbazi nahi hai. We still have about 10 minutes for this concept. कोमल शिंदे काय फास्ट होते मला कळलं नाही मला सांगशील तू नंतर अगेन द ऍडव्हान्टेज इज यू कॅन अगेन एनीवे सी दिस आफ्टरवर्ड्स या अगर आपको पर अगर कोई डाउट है तो पूछो देयर इज नो हम वी आर गोइंग हम बहुत अच्छे स्पीड से ये हो रहे हैं वी हैव लॉट ऑफ टाइम ओके सर जर्मन नंबर बिलियन तक जाती है क्या यस एवरीथिंग गोज पर अभी के लिए जरूरत नहीं है ना अभी आप मैं बोला आप कौन से स्टैंडर्ड में हो फर्स्ट स्टैंडर्ड में हो फर्स्ट स्टैंडर्ड में बिलियन नहीं गिनते हम ओके मनोज आर यू देयर ओके मनोज इज नॉट देयर लेट मी चेक या मनोज आर यू देयर यस यस केदार ओके अगेन सेम थिंग इंग्लिश German and wait for some time so that I can correct if there are any issues. Okay, let's wait for another 10 seconds and then we will start. Let people finish. Yeah. Okay. Yeah. 934. 900 fear und dreißig. टेक्निकली ओके है पर आप वो ये गलत बोल रहे हो कि उच्चार ही पहले से नाइन हमने सीखा है ना ईओआई आप लास्ट लेक्चर में थे ओके नाइन नो यू आर देयर इन लास्ट लेक्चर मनोज यस आई वाज देयर या तो ईयू इज ऑय नाइन कि देखो वी आर यूजिंग दिस टू प्रोनाउंस करेक्टली 900 फियर उन ड्राइसिश ओके ओके या 255 200 fünf und fünfzig. Fünfzig. Bolo fünfzig. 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 Yeah. Okay. Okay. Yeah. 999. 909. Okay. आप हर बार हंड्रेड गलत बोल रहे हो इसलिए मैं करेक्ट कर रहा हूँ हंड्रेड देखो जो लिखा है वही बोलना है राइट उसमें क्या है आपको क्यों देखो हुंडर्ड जो लिखा है क्या लिखा है अगर आपको इंग्लिश नहीं आती जर्मन आती तो भी आप ऐसे पढ़ते ना हुंडर्ट इट्स देयर इज नो कॉम्प्लिकेशन देयर इज नो एम्बिगुएशन हियर राइट इट्स वेरी सिंपल या 4830 4800 राइजिश वेरी गुड आई एम हैप्पी कि आपने जिश बोला 9820 स्वांजिश पर अभी के लिए वो आएगा पहले दिन में नहीं होगा वेरी नाइस आई रियली लाइक इट क्विकली कितने करेक्ट आए लिखो हर कोई प्लीज आई थिंक आई एम सीइंग एवरीबॉडी एज 5 5 5 Good. So one question. Please corner cases मत पूछते बैठना, okay? कि भाई इसका इसका कैसे होगा, right? If that is going to be the question. नहीं समझा है तो पूछो ऐसे जानबूझ के एकदम complex sentence बना के पूछने को मत जाओ. Please ask your question. So the number is 9820.
So here you are not easily audible, unfortunately. Oh, okay. Now. Yeah. Okay, so the if we consider number 9820, so in English we are using and. So in German also. तो English का problem है, right? मतलब हिंदी में बोलते हो क्या आप? नहीं तो इसमें भी जर्मन में भी उन्हें यूज करना है. नहीं करना है ना, मैंने कहाँ बोला कि करना है. यू अंडरस्टैंड दैट, मैंने बोला क्या? नहीं. ओके थैंक यू. देखो देयर विल बी सम अदर लैंग्वेज से अफ्रीकन लैंग्वेज जिसमें और कुछ करते होंगे, राइट? डोंट टेक इंग्लिश एज इट्स योर, ये समझ रहे हो ना? यस सर. यस सर, दैट्स द क्रक्स. इंग्लिश में कोई चीज है तो वो अच्छी है, वो मेंटेलिटी कभी तो बदलनी पड़ेगी. ओके excuse me sir, what हम लोग हिंदी जर्मन में 60 और 70 को क्या बोलेंगे सर? हमने देखा ना, Dreizisch. नहीं Dreizisch, तीन उसको शिश लगाया, Dreizisch, राइट? सर 20 का जो स्वांसिस होता है उसका प्रोनाउंसिएशन जैसे फर्स्ट जेड को एस करेंगे और सेकंड को जे टाइप का करेंगे? नहीं, दोनों को भी स ही करेंगे. जेड विल ऑलवेज बी स, पर वो पहले दिन आपको प्रोनाउंसिएशन नहीं आएगा. पहले दिन ज्वानजिश भी बोलोगे तो भी चलेगा. ओके, इट विल कम विथ प्रैक्टिस, राइट? प्रैक्टिस के साथ आ जाएगा. करेक्ट. पहले दिन आपको 100% करेक्ट नहीं होना. एक्सक्यूज मी सर, सर 200 विल बी ज्वाई 100 और ज्वान 100? 200, 200, 200, 2 is why, 100 is 100. What is complicated in this? चलिए आंसर बोर्ड पे लिख दीजिए प्लीज, बोर्ड पे लिख दीजिए. कौन सा आंसर? 255 और ये 934 मैच कर लेते हैं. Why do you want 200 fünf und fünfzig? 200 fünf und क्योंकि ऐसे ही अगर हम शुरू करेंगे तो हर बार लोगों की अलग रिक्वेस्ट आएगी. इफ इट्स अ डाउट आई कैन क्लियर. क्लियर है? Yes, sir. Yes. One doubt. Yes, sir. 70 को हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे? सिबनजिश और सिबजिश? सिबजिश, सिबजिश. वो जो है सिर्फ जेक्स और जीवन को, वो दो एक्सेप्शंस हैं. नेक्स्ट क्लास में वो लूंगा, डोंट वरी. अभी के लिए जीवनजिश भी बोलो चलेगा. हमारा मंत्र क्या है? देखो अगर 18 वर्ड्स में सब सीखना है तो एक आध दो एक्सेप्शन पीछे छोड़नी पड़ेगी, वो हम नेक्स्ट क्लास में लेंगे. समझ रहे हो? ओके. आपने कहीं अगर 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 इससे सीखा होगा, डोंट वरी, बिलीव इन मी. समझ रहे हो ना? I have a doubt. Sir, if it is 41, we'll say eins or ein? Ein. मैंने बोला ना कि जब वन एज अ वन और 40 में यूज होगा तब उसको सिर्फ हम ein करेंगे. Okay, thank you so much. Done everybody. Let's stop. Yeah. This for now. Let's stop this for now. मैं आपको एक ट्रिक देने वाला हूं कि नंबर्स कैसे सीखने हैं. वेरी क्विकली लेट मी रिकैप कैसे किया हमने. 0 to 12 हमने सीखे. 13 to 19 वी जस्ट एडेड सेन. स्वांजिश एक नया वर्ड सीखा. 30 to 40, 30 to 90 वी एडेड सिश. 100,000 मिलियन हमने सीखा. एंड देन We just did 1 और 20 आइन उन स्वांजिश, 2 और 20 स्वाय उन स्वांजिश, फिर से 29 9 उन स्वांजिश, 30 इज Dreizisch. ऐसे हम 9 उन स्वांजिश तक गए. 100 अगेन. व्हाट द टिप इज, किसी भी लैंग्वेज में यू एक्चुअली काउंट टिल 99 ओनली. 9999 इट्स स्टिल 9999. क्लियर है? यस यस. Yes, sir. Actually, हम और थोड़ी numbers की practice कर सकते थे, but today this 15 minutes I want to teach you how to give your introduction. Generally, I teach it after two new verbs, haben and sein. Haben is to have,
एंड ज़ाइन इज टू बी, मैं कुछ तो हूं, मैं कुछ तो हूं, तो उस टाइम, तो उस टाइम हम क्या करते हैं कि उसके बाद हम इंट्रोडक्शन देना सीखते हैं. बट बिकॉज हमारे पास अभी थर्सडे से लेकर ट्यूसडे तक टाइम है, आई डिसाइडेड कि मैं आपको पहले ही एक वर्ड सिर्फ मैं आपको दूंगा जो हम बाद में सीखने वाले हैं. दैट्स द ओनली वन न्यू वर्ड दैट यू नीड टू लर्न. उसको, उसका कॉन्जुगेशन कैसे होता है, वो क्यों होता है, बाद में देखेंगे. बिन इज इंग्लिश एम, बिन इज एम इन इंग्लिश. ओके, बिन इज एम, आई एम वाला. ओके, so let's start giving our introduction, our introduction in German. मैं अपनी लिखूंगा, उसके साथ आप अपनी लिखना. okay, मैं अपनी लिखूंगा, उसके साथ आप अपनी लिखना. so first of all, ich bin Kedar, I am Kedar. okay, ich bin Kedar, आप अपना नाम लिख सकते हो. okay, जो भी है. then the next important, ich wohne, wohne हमने सीखा है, I live. I live in Munich. मैं Munich में रहता हूँ. Munich को जर्मन में München बोलते हैं. Ich wohne in München. आप, आपका जो भी गांव है उसका नाम लिख सकते हो. You can write the place where you live. Third, मैं कहाँ से आता हूँ. आपका what जन्म स्थान कौन सा है. I come from whatever. I come from India. अगेन, आपको कौन सी लेवल की ये देनी है वो आप पे निर्भर है कि मैं इंडिया से आता हूँ, मैं महाराष्ट्र से आता हूँ. I am very proud कि मैं अपने गांव से आता हूं, इसलिए I always say ich komme aus Itzelkaranji, जो मेरा गांव है. ich komme aus Itzelkaranji. Again, it's up to you, it's logical. अगर आपको लगता है कि आपको बोलना है ich komme aus Indian, तो ich komme aus India, doesn't matter. Okay? Then the next thing is you can either write whatever is your profession. Professions हम बाद में सीखेंगे, profession हम बाद में सीखेंगे. अभी के लिए, अभी के लिए you are learning German, हम student करेंगे. Now another very simple, very interesting thing in German. यहाँ पे आने से पहले मैं आपको बताता हूँ. Let's this is a very funny thing, very interesting thing in German that is common to our languages. In English, for any profession, even if it's your teacher, or even if it's lady or gents, it's still a teacher, right? Even if somebody is engineer, it's still engineer. But in at least in Hindi, it's become shikshak, shikshika. Samajh rahe ho na? In my mother tongue, it becomes, again, shikshak, shikshika hi. But a friend is friend. Even if it's a male friend or female friend, it's in English, it's still a friend. But in Hindi, it becomes, but in my mother tongue, it speaks mitra, maitrin. Mitra, maitrin. A student in Hindi becomes vidyarthi, vidyarthini. With gender you change. In German also it is exactly same. If you are a male, you are student. If you are female, you are studentin. Okay? Again, आप इंजीनियर हो तो आप इंजीनियर हो, वो सब हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे. अभी के लिए ich bin student, ich bin studentin, okay. ओके, यस यस सर, क्लियर है. नेक्स्ट इश प्रेशर इज टू बोलना. इश प्रेशर कौन कौन सी लैंग्वेजेस आती है आपको. so, मुझे आती है मराठी, हिंदी, इंग्लिश. अगेन आपको कैसे पता मुझे कौन सी आती है. या जोक, या इंग्लिश, लेट्स राइट इंग्लिश एंड देन ओंड डॉच. ओके, आपकी जो है वो आप लिख सकते हो यहाँ पे. अगेन इट्स योर व्हाट यू कैन से, इट्स योर हिंदी, या एक्सप्रेशन, व्हाटएवर योर लैंग्वेज इज. ओंड अभी हमने सीखा, राइट, एंड एक्सप्रेशन, व्हाटएवर ओंड. देन आप कितने साल के हो. Ich bin dot dot dot, जो भी आपका उम्र हो. सपोज फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर 20, इट विल बी ich bin 20. यार इज years इन जर्मन, years old. Old इज alt. Old इज alt. Ich bin 20 यार alt. Ich bin 30 यार alt. अभी जस्ट हमने नंबर सीखे हैं, राइट, वॉट एवर इज यूर एज.
ich bin, agar aap 35 ho, ich bin 35 Jahre alt. Yaar means year, Jahre is years. 20 years, alt is old. I am 20 years old. Then what else? I think itni aaj ke liye kaafi hai. Theek hai, aur ek dete hain. Aur ek mine means my. Hum ispe baad mein aayenge. Jab seekhenge, tab seekhenge. Par abhi ke liye mine, hobby, ist, aapki jo bhi hobby ho. Cricket spielen. Aapki hobby kya kya ho sakti hai? Tanzen. Ye words maine aapko diye huye hain. Zingen. या फिर व्हाटएवर दूसरा कुछ तो स्पीलन टेनिस स्पीलन अगर इससे ज्यादा कोई हॉबी है तो यू कैन चेक दिस आफ्टरवर्ड्स इन डायरेक्टरी अभी के लिए वी आर जस्ट लर्निंग द फॉर्मेट सो माइन हॉबी मेरी हॉबी है क्रिकेट खेलना माइन हॉबी इज टंजन माइन हॉबी इज सिंगन माइन हॉबी इज लेजन अगर पढ़ना है तो अगर आपकी हॉबी है म्यूजिक सुनना तो म्यूजिक योरन इट कैन बी एनीथिंग द फॉर्मेट इज माइन हॉबी इज क्रिकेट स्पीलन सो बेसिकली दिस इज योर इंट्रोडक्शन सो ये क्या दे रहे हैं कि अगर आप किसी को अगर इंट्रोड्यूस करो तो कैसे करोगे आई एम केदार मैं म्यूनिक में रहता हूं आई कम फ्रॉम वॉट एवर प्लेस आई एम अ स्टूडेंट जो भी आपका प्रोफेशन है आई स्पीक मराठी हिंदी इंग्लिश एंड जर्मन मैं कितने कितने साल का हूं और मेरी हॉबी क्या है अंडरस्टूड एवरीबडी हमने ये सात सेंटेंस ही क्यों लिए इंट्रोडक्शन के लिए उसका भी एक रीजन है A1 एग्जाम जब आप देने जाओगे तो उसमें आपको ये सात सेंटेंस बोलने होते हैं तो हम अभी से उसकी बाय डिफॉल्ट हमारी तैयारी हो जाती है समझ रहे हो ना इसके आगे और भी कुछ बोल सकते हैं ना कि भाई मुझे खिचड़ी खाना पसंद है वाई वी आर नॉट डूइंग दैट इज बिकॉज दीज आर द 7 पॉइंट्स दैट आर ऑन विच You are going to be judged. In A1 exam, आपको expression में ये लगने वाले हैं। अगर पहले से ही आप ये बोल रहे हो, तो अपनी introduction की introduction भी हो गई और आपका exam का preparation भी हो रहा है। Understood? Yes, sir. तो, again, मैं बोलता हूँ मन में अपना अपना बोलना इश बिन केदार मन में ही बोलना इश वो न इन म्यूनशन आपका जगह इश कॉमा हाउस जिस जगह से आप आते हो इश बिन अभी के लिए स्टूडेंट या स्टूडेंट नहीं बोलना अगर आप होम मेकर है तो हाउस फ्राउ होगा अगर आप इंजीनियर है तो इंजीनियर होगा एक्चुअली मोस्ट ऑफ दिस दोज आर इन योर 250 वर्ड लिस्ट अगर नहीं है तो आप इंटरनेट पे सर्च कर सकते हो नेक्स्ट इश प्रेशर आप कौन सी लैंग्वेजेस बोलते हो इश प्रेशर मराठी हिंदी इंग्लिश और डॉयच इश बिन स्वांजिश यार आल्ट वट एवर यार आल्ट Mine hobby is whatever is your hobby. Understood everybody? Yes, sir. समझ में आया? Yes, sir. तुम हाथ ऊपर कर सकते हो, हाथ ऊपर करो. मैं randomly किसी को chance दूंगा. जिसने आज तक answer दिए हैं, वो please answer मत देना. Okay? मैं तब तक हाथ ऊपर करो, तब तक मैं बाकियों का देखता हूँ. किसी के doubts हैं क्या YouTube पे? ओके किसी ने लिखा है कि भाई जूम पे ज्वाइन करने के लिए क्या करना होता है देयर इज नथिंग लाइक दैट व्हाट यू हैव टू डू इज 657 को मैं जूम शुरू करता हूं एग्जैक्ट 657 को जो पहले 100 लोग जूम में है वो जूम में है देयर इज नो बायस इन दैट प्लीज रिमेंबर दैट ओके आई थिंक शेरी नेविल अनफॉर्चुनेटली आपने वहां पे अगर हाथ रेज किया तो मैं आपको नहीं ले सकता क्योंकि यूट्यूब पे हम बात नहीं कर सकते राइट लेट्स सी Zoom पे वी विल टेक कपल ऑफ पीपल जस्ट मेक श्योर कि पहला जो गलती कर रहा है वो दूसरा मत करो ओके लेट्स डू पहला ही मुझे दिख रही है आफरीन या यस सर हाँ बोलो इश बिन आफरीन इश वोने इन मुंशन इश कॉमे ऑस इंडियन Ich bin Studentin. Very good. Ich spreche English, Hindi, Urdu und Bengali. Very nice. Ich
bin fünf und drei dich Jahre alt. Very nice. Mein Hobby ist kochen, singen. एक ही, एक ही, अभी एक ही बोलना, क्योंकि अगर hobbies हैं, तो देखो, my hobby is के लिए ist है, are के लिए, my hobbies are के लिए जो है हम next class में सीखने वाले, तो अभी के लिए my hobby is cooking, अभी के लिए एक ही hobby रखो, okay? Next is Kishore, Kishore, are you there? Yes. Ich bin Kishore. Ich komme aus India. Ich wohne in Stuttgart. Ich bin Ingenieur. Ich spreche Marathi, Hindi, Englisch und Deutsch. Ich bin 36 Jahre alt. Mein Hobby ist Cricket spielen. Very good, very good. बहुत अच्छे pronunciations हैं. Kashish. Yes. Ich bin Kashish. Ich wohne in Sonipat. Wohnen nahin. Ich wohne. आपने पहले दो lectures किए हैं. Yes. Ich wohne in Sonipat. Ich komme aus India, Sonipat. Ich bin Studentin. Ich spreche Hindi und Englisch und ich lerne German. Mat karo abhi. Abhi ke liye simple rakho. Keep it simple. Yeah. Ich bin in und zwanzig Jahre alt. Ein und zwanzig Jahre alt. Mein Hobby ist Badminton spielen. Mein Hobby ist Badminton spielen. Not bad. Okay. Vedant. Yes, sir. Yes. Sir, just 2 seconds. Been Vedant. Ich wohne in Pune. आपने बनाए हैं वेदांत, आपने बनाए हैं क्या सेंटेंस? यस सर, इश बीन वेदांत, इश वोना इन पुणे, इश कॉमा आउस महाराष्ट्र, इश बीन फियर्स बीन यारा, इश Ich bin student. Ich spreche Marathi, Hindi und English. Ich spreche. Spreche nahin. Spreche. Okay? Yes, sir. Mein hobby is cricket speaking. Very good. Very good. No problem. Let's stop here. Next time. Dekho, don't worry. Kuch logon ne likha hai, mujhe chance do. Don't worry. Just make sure ki you are like, jab ek baar aapne answer kiya hai, next time aap mat do. Generally, aapko kabhi na kabhi chance milega. Don't worry. Just make sure ki man hi man mein aap ye bolte raho. Next class mein hum aur alag 5-10 logon ko chance denge. Okay? Okay, sir. Everybody understood? Okay, sir. दूसरे लोगों ने जो गलतियां की उनसे सीखो. Luckily, this was very good. First four people ने ज्यादा गलतियां नहीं की. That's a busy, easy thing. Everybody understood how to give your introduction? Yes, हम yes, इस पे, yes, हम, yes, हम next class में एक बार जब हम हाबन जाइन सीखेंगे, एक बार जब हम हाबन जाइन दो वर्ब सीखेंगे नेक्स्ट क्लास में, हम फिर से इस इंट्रोडक्शन की रिवीजन करने वाले हैं. व्हाई आई गेव दिस टुडे कि ये जो सेंटेंस हैं वो बोलने की प्रैक्टिस करो, नंबर्स आइन स्वाय द्राय बोलने की प्रैक्टिस करो, सो दैट आपका प्रोनाउंसिएशन अच्छा हो. क्योंकि यू रिमेंबर व्हाट आई टोल्ड यू, हम ज्यादा इंटरेक्टिव होने की कोशिश करने वाले हैं. हम बोलना हमारी सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट थिंग है, क्योंकि एट द एंड समझो, कोई भी भाषा कम्स फ्रॉम अ वर्ड भाष्यति, बोलना
समझ रहे हो ना, स्प्राक एक्सप्रेशन भाषा एट द एंड बोलने की चीज है. सो पर उसके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, प्रैक्टिस, कि आप प्रोनाउंसिएशन ठीक से करो. आई हैव सीन सो मेनी फ्रेंड्स इन इंडिया, मेरे कितने सारे फ्रेंड्स हैं जो जो इंडिया में थे, B1 क्या B2 हुआ था पर ठीक से जर्मन नहीं बोल सकते थे, कोई यूज नहीं है. राइट Right. समझ रहे ना? आप अगर कहीं दिल्ली में गए या कहीं गए, बोले कि भाई मैंने कोई तो एक व्हाटएवर एक्स वाई जेड यूनिवर्सिटी का 4 साल का कोर्स किया है पर मैं हिंदी नहीं बोल सकता, क्या फायदा है? उससे अच्छा है कि आप कोई कोर्स मत करो पर हिंदी बोल सको. समझ रहे हो? यस अंडरस्टूड. यस कंसेप्ट समझ में आई. दीज प्रोनाउंसिएशंस आर इंपॉर्टेंट. आइन स्वाय द्राय. अभी के लिए क्या करो, नेक्स्ट क्लास में मैं आपको एक आइडिया दूंगा कि अच्छे से नंबर कैसे आप कर सकते हो, हाउ यू कैन डू दैट. मैं नेक्स्ट क्लास में आपको एक टिप दूंगा या अभी दू नेक्स्ट 4 मिनट में. चलेगा सर. नेक्स्ट 4 मिनट्स आई विल गिव यू अ टिप. ओके प्लीज डोंट, जो रिमूव हो जाएंगे उनको नहीं मिलेगी, अनफॉर्चुनेटली कुछ नहीं कर सकते. जर्मन में वॉच को बोलते हैं उअर, वॉच को बोलते हैं उअर, घड़ी को बोलते हैं उअर. ओके और हम टाइम कैसे बताते हैं, 9:30, 9:30. जर्मन में आदत है 9 उअर द्राइजिश बोलने कि 9 द टाइम इज 9, पहले घंटा बोलेंगे फिर उअर फिर मिनट्स. फर्स्ट दे विल टेल द आर फिर उअर बोलेंगे और 30. तो अभी जर्मनी में 8:01, 8:02 हुए हैं तो वो बोलेंगे आठ उअर स्वाय. समझे? अगर 10:15 हुए हैं तो आप क्या बोलोगे, सेन उअर फ्यूनसेन. समझे? अगर 9:40 हुए हैं तो 9 उअर फियर्सिश, फियर्सिश. समझे? एवरीबॉडी अंडरस्टूड? यस सर. फर्स्ट अगेन, आज हम टाइम देखना नहीं सीखने वाले हैं. दैट्स नॉट अवर पर्पस व्हाई वी आर डूइंग दिस. कि हम इन जर्मन में कैसे बोलते हैं, समझा? 2:05 है तो स्वाय ओवर फ्यून. ये कंसेप्ट समझ में आई? यस सर. अभी जब जब आपकी घड़ी पे नजर जाए, जब जब आपकी घड़ी पे नजर जाए, जर्मन में टाइम बताने की कोशिश करना. 4 दिन ट्राई करो, 5वें दिन आपके नंबर्स परफेक्ट हो जाएंगे. समझ रहे हो? सिंपल. किसी को आपको कोई होमवर्क देने की जरूरत नहीं है. नोबडी नीड्स टू गिव यू एनी होमवर्क. जब घड़ी पे नजर जाए, अभी तो इफ यू आर इन इंडिया फॉर एनी चांस इट विल बी 11:33, तो आप क्या बोलोगे? पहले दिन थोड़ा हार्ड लगेगा, दूसरे दिन ज्यादा इजी लगेगा, तीसरे दिन और ज्यादा इजी, फोर्थ दिन आप डायरेक्टली बोलने लगो. समझ में आया? एक्चुअली है कितने, 18 नए वर्ड है. राइट? यस. अंडरस्टूड? अगेन फिर उसके आगे आपको जो करना है करो, गाड़ियों के नंबर प्लेट पढ़ो, जो करना है करो, जस्ट डू यूर ओन प्रैक्टिस. समझ रहे हो? एंड अगेन जैसे द वे आई टोल्ड, पहले दिन 2 का पाड़ा भी बहुत हार्ड लगता है, 2 × 4, पर जब आप सेकंड स्टैंडर्ड में जाते हो, अरे यार 2 का पाड़ा. वैसे ही पहले दिन बहुत हार्ड लगेगा, द्राय उन द्राइजिश, बाद में वो अपने आप आएगा. बट द इम्पोर्टेंट थिंग इज, एज समबडी मेड द मिस्टेक, पहली बार आप री को व बोलने ही वाले हो, पहली फर्स्ट टाइम यू आर गोइंग टू से वियर, पर जब तक पहली बार नहीं बोलोगे दूसरी बार करेक्ट कैसे बोलोगे? राइट? यस सर. यस सर. तो इट्स अप टू यू, वो मिस्टेक आज करने वाले हो या 3 महीने बाद करने वाले हो. आई वुड ऑलवेज प्रेफर कि आज करो, आज करो. अगेन बिफोर एंडिंग अपने 4 इंपॉर्टेंट थिंग्स जो हमने किए. फर्स्ट, जर्मन इज इजी है ना. देखो हमने तीन लेक्चर हुए हैं, हमको अपना इश त्रिंक दू त्रिंक छोटे सेंटेंस बनाने आते हैं, अल्फाबेट्स आते हैं, प्रोनाउंसिएशन आता है, नंबर्स आते हैं, अपनी इंट्रोडक्शन देनी आती है, तो इजी है ना? यस सर. सेकंड थिंग, 99% 95% करेक्शन इज ओके. एक का दूसरा का जेड का बीटा होता है, कोई टेंशन नहीं, बाद में कर लेंगे करेक्ट. ओके. थर्ड, मुझे पता है, मैंने ये C2 तक सीखा है, तो आई नो कि क्या हो सकते हैं. आपको अभी इतना ही सकनी पर, और सबसे इंपॉर्टेंट, एंजॉय. आज आप एक नई लैंग्वेज में अपना इंट्रोडक्शन दे रहे हो, थोड़ा इधर उधर हो गया तो चलेगा. ये इंट्रोडक्शन किसी आपके फ्रेंड को दिखाओ जिसको जर्मन नहीं आती है. जिसको आती है ना, B1 वाले सबसे खतरनाक होते हैं, A2 B1 वाले.
क्योंकि एक क्लासिक ये होती है, मतलब आई डोंट नो इन हिंदी देयर इज अ सेइंग अजल गगरी छलकत जाए, या फिर इन इंग्लिश इट्स शैलो वाटर्स मेक लॉट ऑफ नॉइज. ये जो ए टू बी वन में होते हैं ना, उनको लगता है कि वो बहुत मतलब 30 मार का है. When you actually reach the C1, C2 stage, समझ में आता है कि हमको कुछ नहीं आता है, वो जो निर्वाणा आ जाता है, समझ रहे हो? पर वो A to B1 वाले, तुम कितना गलत बोल रहे हो, you are making so mistake. खुद को कुछ नहीं आता है, पर दूसरे के मिस्टेक निकालने में, तो A to B1 वाले से मत बात करना, या फिर इससे उससे बात करना कि जिसको पूरा आता है, या कुछ नहीं आता वाले से बात करना, या जिसको कुछ नहीं आता है उससे बात करना. ऑलवेज रिमेम्बर A to B1 इज वेरी डेंजरस. आधा अधूरा नॉलेज इज वेरी डेंजरस. Okay. उनके आगे हम समझदार, इनको कुछ नहीं आता. कौन है ये? प्लीज डोंट डू दैट. मतलब आई कैन रिमूव यू, पर मुझे वो करना नहीं है, समझ रहे हो ना? मतलब ओके, एवरीबॉडी अंडरस्टूड? समझ में आया? एंजॉय टुडे. बाय द वे, किसी ने लिखा है 24-hour क्लब काउंटिंग, जर्मन्स डोंट डू 24-hour क्लब काउंटिंग, करते भी हैं. हाउ डज इट मैटर? आज हम मतलब जर्मन्स करते हैं, जर्मन में आग्जेन ओवर भी होता है, कर सकते हो, इट्स अप टू यू. पर आज हम क्लॉक नहीं सीख रहे हैं, राइट? आज हम नंबर सीख रहे हैं. जर्मन वाले 8:30 भी बोलते हैं, जर्मन वाले 9:45 भी बोलते हैं. वो जब क्लॉक सीखेंगे तो हम सीखेंगे, राइट? यस सर. यस सर. ओके यस सर. ओके, एवरीबॉडी अंडरस्टूड? एवरीबॉडी एंजॉयड टुडे? यस सर. देखो अभी नेक्स्ट क्लास इज ऑन ट्यूजडे, बड़ा गैप होता है, सब भूल के मत आना. एवरीडे 10 मिनट्स प्रैक्टिस करना है. अपने 5 सेंटेंस बनाओ, एक बार ABCD बोलो, वंस जब घड़ी के पास नजर जाए तो नंबर बोलो, एंड इफ पॉसिबल अपनी इंट्रोडक्शन दो. अंडरस्टूड? ओके, देन लेट्स मीट नेक्स्ट टाइम. द क्लास इज ऑन ट्यूजडे एंड थर्सडे ओनली. अरे आप सबको पता है, राइट? इट्स ट्यूजडे एंड थर्सडे. ओके, चलो बाय.